हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है रेनू द किचन चैनल पे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं, खांसी जुकाम हो जाता है उसमें हम काढ़ा बनाने जा रहे हैं। उसके लिए चलिए बनाते हैं। और अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आप सभी को मेरे चैनल पे अच्छी रेसिपीज़ देखने को मिलेंगी। और बेल आइकन बटन को क्लिक करना ना भूलिएगा। तो आइए चलिए हम बनाते हैं काढ़ा। उसके लिए हमने सामान ले लिया है। जैसे बच्चों को, बड़ों को खांसी जुकाम हो जाता है तो हम बाहर की दवाइयाँ पीते हैं, उससे फ़ायदा नहीं पड़ता, तो हम घर में काढ़ा बना सकते हैं, इससे फ़ायदा ज़रूर पड़ेगा। ये हमने गुड़ ले लिया है। गुड़ मैंने 25 ग्राम लिया है। तुलसी के पत्ते हैं, तुलसी के पत्ते मैंने 20 लिए हैं। सबके घर में मिल जाएंगे, तुलसी के पेड़ लगे रहते हैं। अदरक कद्दूकस करके रख लिया है मैंने 10 ग्राम। हल्दी पाउडर है, आधी से भी आधी चम्मच है। लौंग है, लौंग मैंने 2 ले लिए हैं। तो चलिए हम बनाते हैं। उसके लिए मैंने बाउल ले लिया है। बाउल में अब हम पानी डालेंगे। पानी हमने 1 गिलास लिया है नाप के। आधा गिलास पानी और लेंगे। हम नाप के ही पानी रख रहे हैं, क्योंकि हम इसको काढ़े को खदकाएंगे। जब ये आधा गिलास रह जाएगा तब हम इसको छान लेंगे। चलिए अब इसको गैस पे रख दिए, हमने गैस पे चढ़ा दिया है। अब ये मैं गुड़ डाल रही हूँ। अदरक है, हल्दी पाउडर। इसको हम सुबह के टाइम 2 चम्मच, दोपहर के टाइम 2 चम्मच, शाम के टाइम 2 चम्मच ले सकते हैं। तुलसी के पत्ते हैं, तुलसी के पत्ते को हम थोड़ा सा तोड़ लेंगे। इसको हम डाल देंगे। अब इसको हम खदकाने पे के बाद देखेंगे। ये देखिए हमारे काढ़े में खदक आ चुकी है। अब इसको हम लगभग तब तक खदकाएंगे जब तक हमारा ये आधा गिलास नहीं रह जाता। ये देखिए हमारा काढ़ा खदक चुका है। देखिए ये हमने इतना पानी रखा था, इतना पानी हमारा छनक चुका है। अब इसको हम एक छन्नी की सहायता से गिलास में हम काढ़े को छान लेंगे। इसको हम एक बार और बता दें, तीन टाइम लेने हैं काढ़े को, सुबह, शाम, दोपहर, 2-2 चम्मच। ये देखिए छान लिया है हमने। ये देखिए हमारा आधा गिलास काढ़ा रह गया है। आपके सामने मैंने 1.5 गिलास पानी रखा था, ये आधा गिलास रह गया है, छनका लिया है मैंने। ये देखिए गर्मा गर्म काढ़ा बनके तैयार है। खांसी जुकाम में काफ़ी फ़ायदा करेगा। अगर आप सभी को मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें। और कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप सभी को मेरी रेसिपियाँ कैसी लगती हैं। धन्यवाद।